इस मज़ेदार गांव के मोड़ में डोनाल्ड ट्रंप व्हाइट हाउस को मिट्टी के घर में बदल देते हैं और हल चलाने वाले की नई भूमिका निभाते हैं। बनियान और टाई पहने, जो साफ तौर पर खेती बाड़ी की पोशाक नहीं है, वे एक भैंसे को ऐसे बहादुरी से आगे बढ़ाते हैं जैसे वो राष्ट्रपति का काफिला हो। गांव वाले हैरानी से देखते हैं जब वो गर्व से घोषणा करते हैं, देखो, मैंने सूचनात्मक निर्देश दिए हैं। चूने की रोटी। ये वाक्य इतना स्पष्ट है कि भैंसा भी अपने जीवन के विकल्पों पर सवाल उठा रहा है, जैसे